हेलो फ्रेंड्स, वुमेन हेल्थ केयर में आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दियों का मौसम चरम सीमा पर है। सर्दी दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में प्रेग्नेंट महिला को इस मौसम में काफ़ी बचकर रहना होगा, क्योंकि गर्भवती महिलाओं का रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, जिससे उन्हें सर्दियों के मौसम में सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, खांसी और जुकाम हर बदलते मौसम के साथ साथ आने वाली समस्या है। यह बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण भी हो सकती है। दोस्तों, बहुत से ऐसे व्यूअर्स हैं जो जानना चाहती हैं कि प्रेगनेंसी में सर्दी जुकाम हो तो क्या करें। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ प्रेगनेंसी में सर्दी, जुकाम और खांसी का घरेलू इलाज के बारे में। दोस्तों, सर्दी, जुकाम और खांसी का इलाज हम कुछ घरेलू नुस्खों से भी कर सकते हैं, जिससे आपको तुरंत आराम मिलेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, टॉपिक को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि प्रेगनेंसी में सर्दी, जुकाम और खांसी के घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों, सबसे पहला घरेलू उपाय है गर्म पानी और नमक से गरारे। दोस्तों, गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी और जुकाम में काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले में राहत मिलती है और नाक भी खुल जाता है। दूसरा है दोस्तों, मसाले वाली चाय। दोस्तों, अपने चाय में अदरक, तुलसी और काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन करें। इससे भी गले को राहत मिलती है और यह खांसी और जुकाम से भी राहत दिलाएगी। तीसरा है दोस्तों, गर्म पानी। दोस्तों, पीने के लिए आप गर्म पानी का इस्तेमाल करें। इससे आपका गला और नाक दोनों खुलेगा और कफ भी रिलीज होगा। चौथा है दोस्तों, अदरक और तुलसी। दोस्तों, अदरक और तुलसी के पत्ते का पेस्ट बना लीजिए। उस पेस्ट में थोड़ा सा शहद मिलाकर इसे खाने से यह भी आपको खांसी और जुकाम जैसी समस्याओं से राहत दिलाती है। पांचवा है दोस्तों, लहसुन। दोस्तों, लहसुन को घी में भूनकर गर्मा गर्म ही खाएं। इसका स्वाद थोड़ा सा खराब लगेगा, पर सर्दियों और जुकाम के लिए यह रामबाण इलाज है। इसके बाद है दोस्तों, छठा है अदरक और नमक। दोस्तों, अदरक के छोटे टुकड़े को नमक के साथ खाएं। इससे भी आपके गले को राहत मिलती है और नमक से आपका जो कीटाणु होता है वो मर जाता है। सातवां है दोस्तों, लहसुन और सरसों तेल की मालिश। दोस्तों, ठंड से बचने के लिए थोड़ा सा सरसों तेल में 5 से 6 लहसुन की कलियों को और थोड़ा सा अजवाइन डालकर उसे थोड़ी देर पका लें। फिर इस तेल को छानकर किसी बोतल में रखें और इसे रोज रात में सोते समय अपने पैरों, कमर, हाथों आदि में मालिश करें। इससे आपको ठंड नहीं लगेगी और आप सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी समस्याओं से बची रहेंगी। तो फ्रेंड्स, ये थे प्रेगनेंसी में सर्दी, जुकाम और खांसी के घरेलू इलाज। इस टिप्स को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि यह टिप्स कैसी लगी। अच्छी लगी तो अपने दोस्तों से शेयर भी ज़रूर कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों।